नमस्कार दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी टाइपिंग अपने आप में एक बहुत बड़ी सरदर्दी है। बहुत से भाइयों के कमेंट आ रहे हैं, बहुत से लोग तो बस यही जानना चाह रहे हैं कि कैसे जल्दी से मैं टाइपिंग पास कर जाऊं। एग्जाम की डेट आई नहीं, एग्जाम आप लोगों का हुआ नहीं, सिलेबस भी मुझे नहीं पता आप लोगों ने कितना पढ़ा है और कितना नहीं पढ़ा है दोस्तों, लेकिन बस आप लोगों को टाइपिंग सीखनी है। तो मैं एक चीज आप लोगों को बता दूं दोस्तों, अगर आप लोग केवल YouTube पे वीडियो देखकर ही और मन में सोच कर ही अगर ये बैठे ना कि मैं टाइपिंग कर लूंगा और टाइपिंग हो जाएगी, तो मैं बिल्कुल क्लियर कह रहा हूं, आपकी टाइपिंग स्पीड तो दूर है, किसी का बाप आपको टाइपिंग तक नहीं सिखा सकता। स्पीड तो जब आएगी ना जब आप टाइपिंग सीखोगे दोस्तों। तो ये बात गांठ बांध के रख लेना कि YouTube के वीडियोस को देखने से और मन में सोच लेने से और ख्याली पुलाव बनाने से आप लोग टाइपिंग कभी नहीं सीखोगे पूरी जिंदगी में। हाई कोर्ट एलडीसी की तो क्या बात कर रहे हो। ये जितने भी लोग आपको बोल रहे हैं ना, सर 10 दिन में सिखाऊंगा, 15 दिन में सिखाऊंगा, टाइपिंग स्पीड ऐसे बढ़ा देंगे, ये से कर दूंगा, मेरे कहने से टाइपिंग स्पीड बढ़ जाएगी, तो मैं कोई ब्रह्मा नहीं हूं भैया जो वरदान दे दूंगा, रात में आके आपको तथास्तु कर दूंगा और सुबह जगते ही आप सीधा 150 वर्ड पर मिनट की स्पीड से टाइप करने लग जाओगे दोस्तों। बात कड़वी जरूर है, आप लोगों को बुरी लग सकती है, लेकिन सच है दोस्तों। मैं आप लोगों को क्लियर बता दूं, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के अंतर्गत आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग देनी है। दोनों टाइपिंग आपको 5-5 मिनट करनी है, कोई 3-3 घंटे वहां टाइपिंग नहीं करनी है दोस्तों। दोनों में आपसे 8000 कीवर्ड मांगे गए हैं, इसका मतलब है लगभग 26 वर्ड पर मिनट। लगभग मैं बात कर रहा हूं। आप लोगों के मैक्सिमम नंबर 25 मांगे गए हैं। अब ऐसा है नहीं वहां कि आप 60 वर्ड पर मिनट टाइप कर दोगे और एक्यूरेसी 100% रह जाएगी तो आपको 25 में से 30 नंबर मिल जाएंगे। आप वहां 1500 वर्ड पर मिनट टाइप कर दोगे ना, तो भी ऐसा नहीं है कि हाईकोर्ट आपको सीधा उठा के बाबू बना देगी दोस्तों। उनको तो उनके 8000 कीवर्ड पर आवर से मतलब है, वो उसी पे चाहिए उनको। आप चाहे 26 वर्ड पर मिनट की से करो, चाहे आप 40 की से करो, चाहे आप 100 की से करो, उनको तो उनका 25 नंबर चाहिए 100% एक्यूरेसी के साथ। मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ ना दोस्तों, उसको बहुत बड़े दौर से सुनना आप लोग। इसलिए सुनना क्योंकि बहुत से भाई बस इसी बात के पीछे पड़े हैं, मेरी 35 आ रही है, मेरी 40 आ रही है, मेरी 25 आ रही है, मैं क्या करूं। और एक और सबसे बड़ा कंफ्यूजन कि हिंदी में कौन से फॉन्ट आने वाले हैं दोस्तों। मंगल फॉन्ट पे कोई भी टाइप मत करना, पहले ही बता रहा हूँ। सेंट्रल की वैकेंसी CGL SSC इनमें जो होता है वो मंगल फॉन्ट पे होती है दोस्तों। ये स्टेट की वैकेंसी है, राजस्थान हाई कोर्ट की वैकेंसी है, उसमें पहले से ही क्लियर लिखा हुआ है कि आप लोगों को केवल और केवल क्रुतुदेव पर फॉन्ट टाइप करने हैं। क्रुतिदेव है वो आप लोगों का, आप जानते हो किस तरीके से वर्क करता है, जिसमें आप लोगों के बीच में कै वे ए रे ये वाली लाइनें चलती है, से वाली। मंगल फॉन्ट में अगल सिस्टम रहता है। क्रुतिदेव में ऑल्ट वाले जो अक्षर हैं आप लोगों के, जैसे कि ऑल्ट 0 189 लगाते हो, ऑल्ट 0 188 लगाते हो, समझ रहे हो ना दोस्तों। आपको वो सारी चीजें नहीं करनी है बिल्कुल भी। ऑल्ट वाले अक्षर वहां नहीं आते हैं, बैक स्पेस आप लोगों को दबाने नहीं दिया जाता है। तो आप लोगों को आपकी टाइपिंग फुल एक्यूरेसी के साथ मैक्सिमम 30-35 वर्ड तक लेके जानी है बस। अब ये किसी के वीडियो देखने से, मेरे वीडियो देखने से या किसी अन्य भाई के वीडियो देखने से नहीं आने वाली है दोस्तों। आप चाहे हाथों को हवा में रखो, चाहे खोपड़ी के पीछे रखो, चाहे टांगों को ऊपर रखो, कहीं भी कुछ भी करो, मेरा कहने का मतलब यह है आपकी टाइपिंग स्पीड सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज से बढ़ेगी, वो बढ़ेगी आप लोगों की खुद की प्रैक्टिस से। मैं आप लोगों को वीडियो बना के कह दूं कि हाथों को ऐसे रखो, हाथों को यूं रखो, अब मेरे तो हाथ समझ में ही नहीं आते दोस्तों। चाहे मेरे से हाथ यहाँ रखवा लो, चाहे यहाँ रखवा लो, चाहे यूं रखवा लो, चाहे मुझे जो टाइपिंग करनी है वो मेरे एंगल के हिसाब से करूंगा ना। हो सकता है मेरा तो हाथ इस तरीके से कंफर्टेबल नहीं है बिल्कुल भी, तो मेरी जो स्पीड आ रही है वो भी नहीं आ पाएगी। मैं मान रहा हूं इस बात को कि जो ओरिजिनल टाइपिंग करने की आदत है वो बिल्कुल हाथों को उठाकर ही होती है, लेकिन मेरे भाई जरूरी नहीं है कि वो हर किसी के लिए कंफर्टेबल हो सकता है आपको कंफर्टेबल इतनी ऊंचाई पे हो, मुझे कंफर्टेबल इतनी ऊंचाई पे हो, किसी भाई को कंफर्टेबल बिल्कुल हाथों को यूं पास सटा के यहाँ कंफर्टेबल हो, तब आप उसका क्या कर लोगे। आप लोग जानते हो जब आप लोग मोटरसाइकिल भी चलाते हो ना, तो कोई भाई तो हाथों को बिल्कुल सीधा रखता है, कोई भाई यूं मोड़ के रखता है, कोई पीछे खिसक के बैठता है, वो अपनी कंफर्टेबल जोन को देखता है मेरे भाई। तो कोई भी ऐसी चीज जो आपको रिदम में करनी है, रेगुलर करनी है, अच्छे ढंग से करनी है,
उसमें दूसरे के ज्ञान की आवश्यकता नहीं है आप लोगों को, उसमें आप लोगों को आवश्यकता है आपकी खुद की कंफर्टेबिलिटी की, आपकी अच्छी पोजीशन, आपकी अच्छी प्रैक्टिस की। दोस्तों राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी में मैं लिख के दे रहा हूं, आप लोगों के साथ भी यही होने वाला है। वहां कोई ऐसा नहीं है कि आपसे संस्कृत टाइप करवा ली जाएगी कि आपको भैया स्पीड 55 की चाहिए, जब जाके वहां जाके आपको 25 की मिलेगी, कि यहाँ 60 की लाओगे और वहां 25 की रह जाएगी। 2-4-5 वर्ड का अंतर आ सकता है, मैं मानता हूं एग्जाम का प्रेशर रहता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप एकदम टाल मटोली हो जाओगे वहां जाके। हो सकता है कीबोर्ड थोड़े सख्त मिल जाए, यही अंतर हो सकता है ना। आप जिस कीबोर्ड पे कर रहे हो वो थोड़ा अच्छी क्वालिटी का हो सकता है, वहां थोड़ा हल्की क्वालिटी का कीबोर्ड आपको मिल सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी स्पीड 50 से 30, 25, 20 पे आ जाएगी। 50 की 40 रह सकती है, 45 रह सकती है, मैक्सिमम इससे ज्यादा नीचे नहीं जा सकती दोस्तों, चाहे कैसा ही खराब कीबोर्ड दे दूं, अगर आपकी प्रैक्टिस आपके हिसाब से है तो। कहने का मतलब आप किस कंफर्ट जोन में प्रैक्टिस कर रहे हो। दोस्तों रोज 15-15, 20-20 मिनट भी अभी भी से प्रैक्टिस करोगे ना, बहुत है। ये मत बाबड़े चक्कर में पड़ो कि 2-2 घंटे प्रैक्टिस करनी है आप लोगों को। एक बात बताओ मेरे भाई, पेपर में आप लोगों को नंबर लाने 150, आप लेके आए 130, और टाइपिंग में आप लेके आ गए 20, कितने हुए? 150 हो गए ना। अब एक भाई पेपर में लेके आया 100 और टाइपिंग में ले आया 25, क्या उखाड़ लिया? उखाड़ लिया क्या कुछ? तो मेरे भाई पेपर के नंबर ज्यादा है हमारे पास, पेपर पे अभी से फोकस ज्यादा करना है। 1 महीना तो मिलेगा ना कम से कम एग्जाम देने के बाद, उससे पहले तो आप किसी भी बोर्ड से आशा नहीं कर सकते कि वो रिजल्ट दे देगी। खुद एसएससी भी 1 महीना कम से कम लेती है रिजल्ट देने में, तो आपको 1 महीना तो मिलना ही मिलना है। 1 महीने में तो आप अगर जब आपका पेपर हो जाए, नंबर अच्छे आ जाए, अब कम कर लो, और उसके बाद आपको लगे कि बहुत शानदार नंबर आ रहे हैं, दिन में 6 घंटे टाइपिंग करना ना, किसने मना करी है? खूब कंफर्ट जोन में चले जाना। अभी से क्यों टाइपिंग के चक्कर में बावड़े हो रहे हो? और मैं मान रहा हूँ इस बात को कि आपको टाइपिंग करनी है, जिनको बिल्कुल नहीं आती उनको सीखने में टाइम लगेगा, उनकी उंगलियां चलने में 2-2 महीने लग जाते हैं लोगों को। तो आप लोग अभी से 15-20 मिनट अपनी उंगलियां चलाओ अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से। अभी उस बात पे ध्यान मत दो कि उंगलियां टेढ़ी रखनी है कि ऊपर रखनी है, कैसे करनी है। दोस्तों मुझे नहीं पता कि कितने लोग कंप्यूटर के क्षेत्र से हैं, मैं पिछले 6 वर्षों से कंप्यूटर ऑपरेटिंग कर रहा हूं और दिन में 4 से 5 घंटे टाइपिंग का ही काम करता हूं दोस्तों। रेगुलर टाइपिंग करता हूं, पेपर्स भी बनाता हूं, सीट्स भी बनाता हूं, आपके जितने भी आप लोगों की मेरिट लिस्ट हैं वो बनाता हूं, आपके पेपरों के जितने भी अंक आते हैं उनको चढ़ाता हूं, लेटर भी टाइप करता हूं, स्कूल के बाकी के बहुत सारे काम्स भी होते हैं वो भी करता हूं। तो ऐसा नहीं है कि कोई अलग सी चीज है कि ऐसे आएगी वरदान मिलेगा, शाम को सोओगे, सुबह टाइपिंग की 150 की स्पीड है, हवा में रख लेने से आपको कोई अच्छी चाल प्राप्त हो जाएगी। कुछ नहीं है मेरे भाई, अपने कंफर्ट जोन पे ध्यान दो, पेपर पे ध्यान दो। अभी टाइपिंग आधे घंटे से ज़्यादा, 15-20 मिनट से ज़्यादा कोई मत करो, अपने आप को डिस्टर्ब मत करो मेरे भाई। अपने आप को डिस्टर्ब करोगे पेपर खराब हो जाएगा। पेपर खराब हो गया तो टाइपिंग में 25 में से कोई 70 नंबर नहीं दे रहा आपको, 25 के 25 ही मिलेंगे। टाइपिंग में 5 कम ले आना, यहाँ 15 ज़्यादा ले आओ ना आप लोग। यहाँ ऑप्शन है ज़्यादा लाने का, वहाँ ऑप्शन नहीं है। दूसरी चीज़ है आप लोगों का एफिशिएंसी टेस्ट। एफिशिएंसी में क्या है? टाइपिंग में आपको हाथ चलाने हैं, एफिशिएंसी में दिमाग चलाना है। एफिशिएंसी आपको सीखनी पड़ेगी, इस बात को मैं भी कह रहा हूँ। जिन लोगों को बिल्कुल नहीं आती उनको एमएस वर्ड सीखना पड़ेगा, एफिशिएंसी सीखनी पड़ेगी मेरे भाई। एमएस वर्ड ही आता है और कुछ नहीं आता एफिशिएंसी में, चिंता मत करो बिल्कुल भी। एक्सेल तो कुछ जगहों पे पूछा जाता है, एक्सेल भी आप लोग पढ़ लेना, वो क्लासें मैं लगाऊंगा आपके लिए बिल्कुल लगातार, बहुत अच्छे तरीके से लगाऊंगा, लेकिन अभी उसका समय नहीं है। एफिशिएंसी आप 15-20 दिन में आराम से अच्छे से सीख लोगे पूरा। 15-20 दिन भी नहीं लगता लोगों को, तो 5 से 10 दिन में एफिशिएंसी निपटा देते हैं। मैंने आरएसएम, एसएसबी, एलडीसी की क्लासें ली हुई है ऑफलाइन में, वहाँ मैंने बच्चों को पढ़ाया हुआ है। मेरा सिलेक्शन हालांकि नहीं हुआ था वहाँ, और वो नहीं होने का कारण मेरा पेपर था दोस्तों, इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूँ। पेपर कमज़ोर रह गया था राजस्थान जीके की वजह से, नहीं तो टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट में कितने लोग हैं जो रुक पाते हैं, जो बिल्कुल का जिनका हाथ ही नहीं चलता ना दोस्तों, वो रुक पाते हैं। इसलिए टाइपिंग पे लोड कम लो, आप लोग अपने पेपर पर ध्यान दो अभी इस वक्त। अगर और कोई चीज़ मन में रह रही हो, कुछ सवाल आपके मन में रह रहे हो, तो कमेंट बॉक्स में लिखो, आप लोगों के जवाब आप तक पहुंचा दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद, नमस्कार।